हेलो दोस्तों, आज KVR में आपका स्वागत है। हमारे भाई आए हुए हैं जो पीसी बिल्ड करवा चुके हैं। बाकी ये बताएंगे आपको कि ये कहाँ से आए हैं और इन्हें पीसी कितने का पड़ा है। तो भाई हेलो भैया, मैं ग्रेटर नोएडा गौर सिटी से आया जी। हूँ। मैं एडिटिंग अभी मैंने स्टार्ट करी है, तो और भी शॉप्स हैं एरोप्लेस में जहाँ से मैंने तो प्राइस आपको किया। वहाँ पे कितना प्राइस, क्या कोड मिल रहा था वहाँ पे आपको? मेरे को सर अपने मतलब अभी मैंने स्टार्ट ही किया, तो उस बेसिस पे मैंने लेने के लिए मेरे को 31-32 हज़ार रुपये मेरे को प्राइस मिला। और हमने आपको कितने में बना के पीसी दिया है ये वाला अभी? सर मात्र 28,500। इसमें हमने लगा Ryzen 5600G, SSD SN 570, रैम हमने कॉर्सेर की 8GB 3200, मदरबोर्ड आप देख ही रहे हो B450 Asus। बहुत अच्छी सी कैबिनेट है जो 211 एयर है एंटी स्कोर्स की, और उसके साथ जो पावर सप्लाई आ रही है आपकी 80+ ब्रॉन्ज में है B450 GB। क्या किस काम के लिए लिया है? एडिटिंग के लिए। नॉर्मल एडिटिंग वगैरह के लिए लिया है। तो भाई एक हेडफोन दो हमारे भाई को। ये लो भाई, हमारी तरफ से ये हेडफोन गिफ्ट है। ठीक है, हमारे पेज को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।